गुड मॉर्निंग गाइस और राधे राधे सभी को। और हम सब लोग जग गए। आज हम लोग बहुत देर से सो के उठे थे। लगभग मैं सो के उठी हूँ 7 बजे। हाँ? मैं 8। मैं 7 बजे। 7 बजे तुम भी तब जगे थे। फिर मैंने अपना एक सीरियल देखा, एक सीरीज़ देखी। और ये सो के उठा है 10:30 बजे। ये महान लोग हैं, ये पता नहीं कहाँ से आए हैं। और बटुक सो के उठी थी। बटुक तुमसे जल्दी उठी। बटुक 9 बजे सो के उठी है। और ये देखो आ रही है मेरी बटुक। आ जाओ। ये देखो, ये आ गई मेरी बटुक। बोल दो राधे राधे। राधे राधे। ऐसे नहीं, अच्छे से बोलो। राधे राधे। राधे राधे। और अब हम लोग जा रहे हैं। पहले तो हमें वो साफ करना पड़ेगा। हटो जरा इधर। ये साफ करना पड़ेगा। ये सॉल और मेरे बाबू के बिस्तर में रख दिया गया है। अब यहाँ पे मैं लाऊंगी, अपने बाबू को बैठाऊंगी। मेरी पूजा वूजा सब डन हो गई। अब हम लोग करेंगे थोड़ी देर बाद नाश्ता, है ना। मैगी क्या खाओगे? मैगी। हेलो फाइनली अब करूंगी मैगी खाऊंगी। मैगी खाऊंगी। और क्या लेने चलना है? हम लोग बाद में जाएंगे। मैगी के बाद हम लोग जाएंगे पप्पी देखने। अच्छा, और कुछ कहना चाहेंगी आप? इसके बाद हम लोग जाएंगे अपने अपने नन्नू बताएगा अब हम लोगों को इसके बाद कहाँ जाना है। नहीं, नन्नू को ज्यादा बताया। बताओ। हम लोग उसके बाद जाएंगे राइड पे, वो भी थार से। तो हम लोग थार के आज राइड लेने जाएंगे। बटुक चलेगी? हाँ चलूंगी। अब कहूंगी पापा से, पापा हम लोग ऑटो से गए थे। क्या बता रही है ये? इसका ना कल इसका ढीला हो गया था ना स्क्रू। रात भर में मैंने इसका टाइट किया है। अब इसका आज ढीला हो गया। दिखाओ, आज इसका स्क्रू ढीला हो गया इसका। अब इसका टाइट करूंगी। और इसका तो कस गया नहीं, क्योंकि आज हम लोगों को ना राइड पे जाना है। वो भी कौन सी कार से? पूरा नाम लेना। पूरा थार से। महिंद्रा थार से। महिंद्रा थार। तो फिर अब हम बाबू को अपने वहाँ ले आते हैं, फिर उसके बाद मिलते हैं। क्योंकि मेरे बाबू वहीं बैठे हैं ना मंदिर पे। अब तो पूजा हो चुकी है इसलिए। बटू ज़्यादा हमारा घर फैल चुका है। ये देखो हमारी डाइनिंग, सारी सब्जियाँ वब्जियाँ सब यहीं रखी है। बटू की तुमने सॉस खाया था ना? और देखो कहाँ छोड़ा है। और देखो उसको छक्का मार रहा है। ये देखो सब। अभी ये सब क्लीन करना पड़ेगा हमें। लग जाएगी हैं। और ये देखो हमारे यहाँ पूजा हो चुकी है। बस नीचे का नहीं दिखाऊंगी। बस ये देखो मेरे बाबू लोग बैठे हैं। अरे अब मैं इनको लेके जा रही हूँ अपने कमरे में। तो हम लोग ये समेट लें। इस पागल ने रख दिया मेरे बाबू के बिस्तर खराब कर दिया है। कौन बाबू है? कि सब चमन है और चूतिया भी है साथ में। उनके हाथ नहीं है। देखिए कुछ नहीं है। ये उनका बेड है, बेड। अब उनको ले आए जाते हैं। देखिए यहाँ पे इनका बिस्तर रख चुका है। पीछे से इनको कमर उड़ाया जा रहा है। ठंडी ज्यादा है। मेरे बाबू लोग ठंडा आ गए तो इनके बाबू ठंडा आ जाता तो हम क्या करें पता नहीं। तो हमें इसको यहाँ बैठा लिया है। अब बनेगा नाश्ता। हाँ चुप कर। बाकी दुनिया मुझसे चाहे दुखी है, लेकिन मैं किसी को दुख नहीं देती। लोग मुझे दे देते हैं बेमतलब का। देखो इसको, देखो ये कैसे सुन रहा है। हाँ। और देखो पूरा घर का ना तहस नहस हो रखा है। अभी दिखाया था ना। ये देख लो, ये बेड देख लो। बताओ दीदी आज की मैगी मैं बनाऊंगा, ठीक है? ठीक है। क्या चीज़? मैगी। वो तो बच्चा बना लूंगा। मैं डर गई। वो मैगी बनाएगा तो तुम बनाओगे तो मैं खा ही नहीं पाऊंगी मैगी। मेरा एक सपना हो जाएगा मैगी का। अच्छी कि सीधा काम हो, सीधा सीधा हो तो भी ये उल्टा कर देगी। उल्टा से ऐसे भी टैलेंटेड लोग हैं हमारे यहाँ। बैठे रहने मत, छेड़ उनको। सो रहे क्या फिर? वो बैठे हैं, बैठे। तो चलो अभी फिर मिलते हैं। थोड़ी साफ सफाई हो जाए, थोड़ा घर देखने लायक हो जाए। नहीं तो कोई आए तो कहें देखो चिड़िया घर में रहते हैं लोग। और देखो एक वो बटकुनी और एक ये थोड़ा सेंसियर हो गया है। इसमें बेडेड कर दिया है। तारीफ भड़ी में चढ़ा के और काम कराना है मुझे। तो तारीफ करते रहना है ना? है ना नन्नू बटुक? हम लोग आ गए हैं किचन में। अब हम लोग बनाने जा रहे हैं मैगी। और मैगी कौन बनाएगा? नन्नू। आज देखते हैं नन्नू के हाथ की मैगी। इसका नाम रहेगा। नहीं, कितनी ज़्यादा लाइट आ रही है ना?
तो उसके लिए नन्नू आपको क्या क्या सामान चाहिए मैगी बनाने के लिए? पानी होगा। थोड़ा तेज बोलो। पानी और मैदा। उसको मैदा चाहिए। आटा गूंद दोगी, भटूरे बनाओगी मैगी के? तो चलो हम लोग फिर निकाल लेते हैं सामान, फिर करते हैं ना। सीजन हो रहा है, नन्नू को सादी खानी है, उसको जूसी खानी है, और मुझे तो टमाटो वाली खानी है, मतलब जैसे बनती है। नहीं अरे तुम ना जलाओ भैया, कुछ और हो गया ना तो अभी बस ये घंटादार हो जाएगा। नहीं। अब हम लोग जा रहे हैं, सबसे पहले हम लोग टास्क है गैस जलाना। जय भगवान की जय, श्री राधे राधे। उसको नहीं पता, उसको बता रही हूँ कैसे लेके आया। चक्कू ला, चक्कू ला पत्ती नहीं। रुक जा, मुंह से नहीं खाना क्योंकि बटुक भी खाएगी। तो मतलब इसके बाद कभी रेसिपी देंगे बहुत अच्छी वाली देंगे। तो सबसे पहले ना ऐसे करके बनाओ ना, लिबलिबी नहीं बनेगी इससे। लिबी नहीं होगा। लिबलिबी नहीं होगा। और जो लिबलिबी बात है वो अच्छी नहीं बनती है। लिबी हो जाता फिर उससे वो निकालो ना, कलछुल कल्चर नीचे से। अरे यार, जिससे चलाया जाए, इससे चलेगी मैगी। देखो ये क्या दे रहा है, मुझे दिखाओ। ये दे रहा है जैसे मैं दाल बना रही हूँ, सब्जी। कल्चर नहीं लगता। ये चिमटा है यार, देख रहे हो कैसे अजीब लोग हैं। समझ में आया? नहीं बाबू, अच्छा लगेगा। जितने टमाटर उतनी ज्यादा जूसी बनेगी, मजा आएगा। फिर 2 चम्मच देंगे, एक से जूस पीने के लिए। ये 3 हो गए बॉस। से बात नहीं, सिलेंडर पे ना बैठो भैया, इतनी सारी घर में जगह है, तुम्हें बैठने में कमी पड़ रही है। तो अब जा रहे हैं हम। ये देखो हमारे घर की तेज तर्रार, सबसे तेज यही चलती है इसकी जवान। कच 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 चाकू की तरह नहीं, जवान कैंची की तरह चलती है, लेकिन इसकी धार तलवार की तरह चलती है। नहीं यार, काटोगे इसमें कुछ लाओ तो उठाओ ये प्लेट, है ना? है ना? मैगी टमाटर। और यहाँ ये मैगी ना देखो थोड़ी ब्राउन ब्राउन दिख रही है ना, मैंने गैस बंद कर दिया है। खाली करेंगे इसमें, मुझे तब ये लोग तो और हैं, हटाऊंगी। तो अभी फिर हम मैगी बनाते हैं, फिर चलते हैं लाइव इंस्टा पे। गरम हो रही है। पूछ के ऑयल किस पे है? जाओ, इसमें हरी मिर्च ली है क्योंकि ये लोग भी खाएंगे। इस समय तो मिर्ची बना बहुत तीखी आ रही है, वैसे तो मुझे और तीखा पसंद है। दोनों ब्लॉगिंग करते हैं क्या? हाँ यार, दोनों करते हो? हाँ दोनों करते हो? लाइव दोनों करते हो? लाइव? हाँ, लाइव तो दोनों जाता है, लेकिन पता है मेरे इंस्टा पे फैन ओ सॉरी, देखो मैं तुमसे बात करते करते चाकू से चलाने जा रही थी। इसको हटाते चलो, उधर रखो, जिसमें वो रखा है ना। तो इसमें अभी मैंने ऑयल डाला है, हरी मिर्च डाली है। तो इसी के साथ इसको हम चलाते रहेंगे बीच बीच में। अब वापस आते रहेंगे हम वापस में। अभी कोई मसाला नहीं डाला, सिर्फ ऑयल, हरी मिर्च और टमाटो ऐड है बस। तो अब इसी के साथ हम अभी इसमें ऐड कर देंगे एक मसाला। इससे अभी बाबू के लिए बनाना है, थोड़ा निकाल के बाबू के लिए अलग बनाएंगे, क्योंकि इसमें ये वाला मसाला नहीं ऐड करेंगे ना, इसमें ऑनियन और गार्लिक रहता है पाउडर उसका, इसलिए। तो सबसे पहले एक मसाला डाल देंगे, है ना। अब इसको थोड़ी देर तो मसाला डाला। हाँ, अब इसको थोड़ी देर पकने देंगे। ननू एक उसमें जग में पानी दो, आलू का देना। हाँ इसी में दे दो यार, भगोने में। आज घर पे कोई है नहीं ना, तो घर ना बहुत फैल गया है। I mean, घर नहीं फैल गया, घर का सामान फैल गया। मैं उल्टा बता रही हूँ, घर फैल गया। घर तो फैल ही नहीं सकता। लोग साथ रहोगे तो मोटा थोड़ी ना होगा, फैल जाएगा। भाई तो मैं बता रही हूँ, तुम लोग साथ रहोगे बटुक के साथ तो क्या होगा मेरा। तो अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे पहले।
है, अब इसको हम थोड़ी देर तैरने देंगे। इसमें टमाटर और हरी मिर्च आप उस तैरने पानी में। हाँ वो लोग स्विमिंग सीख रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। अब हम उसमें डाल देंगे, ऐड कर देंगे मैगी। हमारे पास सब कुछ रखा था, शिमला मिर्च वो, लेकिन बटू नहीं खाते ना, इस वजह से काफ़ी सारी चीज़ें स्किप करनी पड़ी। नहीं उसको सिर्फ टोमेटो ही पसंद है। इतने उनके लिए। हाँ ठीक है, सबको उनके लिए। हम इतनी तीखी नहीं खाएंगे। तीखी बना ही नहीं रहे हैं, बिल्कुल नहीं तीखी बना रहे हैं, बटुक के हिसाब से बना रहे हैं। अभी को देख रहे तीखी नहीं खा बना रही हूँ बाबू, तीखी नहीं है, बिल्कुल तीखी नहीं है। बटुक के लिए तो बना रही हूँ मैं इतने अपने प्यारे प्यारे। नन्नू रुक जाओ, मुँह से नहीं फाड़ो, रखो उधर उधर रखो, रख दे। इसमें भी तो डालूंगी नमक। और हाँ मैंने तो एक चीज़ डाली नहीं यार, इसमें भी नमक डालना है। इतना सारा नमक थोड़ा सा डाला है, बटुक चढ़ो नहीं। इसलिए लास्ट स्टेप हमारा मैगी मसाला ऐड करना। इतना कम खाया है कि बेचारा वो ऐसे निकल रहा है जैसे उसको बेचारा लग रहा। ये वैसे यार ठंडी ठंडी स्वेटर तो हमें से नन बटू से पहना था ना बटू। तो फिर नहीं नहीं करना कहीं क्या कर सकते तुमने टमाटर कम डलवाया, नहीं तो पता है मैं खुद टमाटर डाल के बनाती। बाबू की बन के तैयार हो गई है, अब इसको ठंडा करके हमको खिलाऊंगी। और ये हम लोगों की तैयार हो गई है। और पता है हम लोगों ने मटर भी नहीं डाली इसमें। यहाँ पधारी हैं बटुक जी, उनको सिर्फ मैगी में टमाटर चाहिए होता है। हाँ बाकी ना हम लोगों ने मटर डाली है ना हम लोगों ने कुछ डाला है। और ये इसको देखो कितना बड़ा धनिया का गड्ढा, इधर दिखा, देख रहे उल्टी चाकू चला रहा है, आप कटेगा। लास्ट इसका स्टेप है, हरा धनिया ज़्यादा से ज़्यादा डालो। बटुक की वजह से हुआ है ये। एक दिन मैं आपको हम लोग ना आपकी बार अगले संडे तो पसंद के लिए बन रही है ना, तो मैं तो ऐसी महंगी सूंघूंगी ना, और मैंने इतनी मेहनत करी तो मैं सूंघूंगी, मैं तो पूरी खा जाऊंगी, कोई खाए या ना खाए मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन खाएगा या कौन नहीं खाएगा। अब ये देखो ये मैं ले जा रही हूँ अपने बाबू लोगों को खिलाने। और देखो बदतमीजों ने लाइट तक बंद कर रखी कमरे की। तो मेरे बाबू लोग खाएंगे सबसे पहले, फिर हम लोग खाएंगे। तीनों बाबू लोग खाएंगे मैगी, बिना प्याज लहसुन बिना तीखी मैगी इन लोगों की। अब ये लोग खाएंगे, अब हम लोग भी अपना लेने चलते हैं। तो कैसे ताक रही है, आ जा। कैसी बनी है? दुनिया की फेमस मैगी है, कभी मैंने ऐसी नहीं देखी टेस्ट करके। किसने बनाई है? डोलू ने। क्या मैगी? थैंक यू सो मच कॉम्प्लीमेंट देने के लिए। इतनी मेहनत सब कुछ बहुत सक्सेसफुल हुआ। दोनों को मैगी बहुत अच्छी लगी क्योंकि मैंने इन लोगों के हिसाब से बनाई थी ना। पागल लड़की, सर्दी है तो पंखा चला रही है। अरे ठंडी हो जाएगी। वो हो जाएगी ठंडी 2 मिनट में। बंद कर पंखा, बाबू लोग भी ठंडा आ जाएंगे। बंद कर बटो पंखा, देखो कैसे पागल लोग हैं। वो तो मोटी है, उन्हें थोड़ी ठंडी लगेगी। बंद करो बंद करो। बंदी देखो देखो थोड़ा ठंडा। नहीं नहीं बंद करो, पूरा बंद करो, स्विच बंद करो। बहुत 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 टेस्टी मैगी बनी है ना? हाँ बहुत टेस्टी मैगी बनी है, एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो चलो हम लोग मैगी खा लेते हैं, फिर मिलते हैं।